गाइस, वेलकम माय न्यू वीडियो। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम आपको बताने वाले हैं, बहुत सारे भाई लोग होते हैं जिनका एलईडी बल्ब खराब हो जाता है। उनको एलईडी बल्ब जब खराब हो जाता है तो लोग क्या करते हैं, कचरे में इसे बहा देते हैं। इसलिए कचरे में बिल्कुल भी नहीं बहाना है। अपना दुकान मोर इलेक्ट्रॉनिक पे आकर संपर्क कर सकते हैं। मधुबनिया दूसरा मेडिकल स्टोर के बगल में और ट्रांसफर के जस्ट सामने आकर विजिट कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बना कर दिया जाएगा। जय हिंद।